ये एक और घड़ी है जो मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से चलाएंगे। इसमें भी आप ढूंढेंगे कि इसमें कट कहाँ पर है। ये थोड़ा पुराना घड़ी है, इसमें इस तरफ कट दिख रहा है, तो इस तरीके से ब्लेड को फंसा करके आपको खोलना है। और इसके अंदर जो बैटरी लगी हुई है वो काफ़ी बड़ी है, जिसका नंबर है CR2016। तो आप ऐसी एक नई बैटरी लाएंगे जिसकी भी कीमत 30 रुपये के आसपास ही रहती है मात्र, और इसमें लगाने से वो चलने लगेगी। ये तो बहुत ही आसान काम है बैटरी बदलना। एक ये CR2016 भी है इसके अंदर, मैं वो लगा देता हूँ यहाँ से खोल करके। नहीं तो आप मैक्सवेल कंपनी का खरीद कर भी ला सकते हैं। तो जो भी अच्छा सेल है वो आप ला करके लगाइए। इस वाले में कहीं पर भी कट नहीं है, इसका मतलब आप इसको किसी भी तरीके से लगा सकते हैं। इसके अंदर आपको, क्योंकि ये इसमें कोई लॉक नहीं है, तो आपको एक हाथ से पकड़ के रखना है और एक हाथ से इसको लगाना है, जिससे कि वो उछले ना। फिर लगाने के बाद ये लगने के बाद पूरी तरीके से फिक्स हो जाएगा। ऐसे ही आप देखिए, इसका समय भी चालू हो गया। इसमें आप डेट सेट कर सकते हैं और समय भी सेट कर सकते हैं। ये घड़ी भी चालू हो गई।